सलाम। खान खैर ठीक है, तबीयत ठीक है, जोड़ खैर बराबर दी तबीयत की है। नो सब क्या न मर क्या न बैठो ए बेटा रे उठते आ। जी जी खान साहब क्या गाल है? गुल खान ने मेहमान वास्ते स्पेशल खाना केना। ठीक है खान साहब मैं आया हूँ। साढ़े भतीजे को तू क्यों नहीं गेन के आई यार? हर दफा तू आदे गेन के आसी क्यों नहीं गेन आई? यार बस क्या दसा खान साहब घर है मसले मसाइल नहीं वजह को मनी घेन के आसंगा अगली दफा इंशाल्लाह जदा ही आसो को लाजमी खिदे आसा। अच्छा पक्का हुआ था इंशाल्लाह लाजमी घेन हाँ जरूर गेन के आवे यार। जी जी हाँ वेटर खाना गेन के आ जल्दी मेहमान वास्ते। एक गिनो खान साहब एक गिनो गिनो खाना खाओ। जे दे तुझसे खाओ ना। हाँ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह खाओ खाओ। खान साहब बड़ा जबरदस्त खाना है मेरे को इतना पसंद आया ना मैं हूँ अगली दफा खान साहब बिल बिल दो चसा को। खान साहब ये दफा बिल मैं देसा। पठान जान दे भी सकते लेकिन मेहमान नवाज से जान गिन भी सकता है। हाँ